that I think Arjun has put it in the best possible way. I think this when I was offered this role, I was more than excited. Firstly, because it was my first web show, so you're happy, you're moving into a different space, and the role. So I feel this role was more of a responsibility than a role, because you're playing Major Sandeep Unnikrishnan, and the stories that we've heard from Colonel Sandeep Sen, who was the second in command when Black Tornado actually happened, that operation. So he was giving us all his inputs. And he's been an integral part in this whole process, right? To keep it real, to keep it true. The show would be incomplete if you don't mention his name. So so he really helped all of us during the course, right from holding the gun to what was the, you know, the emotion when everything happened. So it really helped us, all, you know, every actor, I guess. And yes, we look, it was supposed to release earlier. It's got postponed now. But I think you got to wait for the best, since everybody is saying their show is the best. And having said that, since it's a show based on NSG Commandos, today is also, you know, 1 year is completed for the Fulwama attacks. So if you all could just stand for 30 seconds in silence for the soldiers, it would be great. Two very different things we did, Gaurav, last year, and I know you're really tired now. Who, me? No, man. You listen, you're making 100. We're just talking about 10 here. So there are two very different things we did last year. One was actually creating a franchise out of the big hit shows on ZTV over the years. I'm going to guess what this is. Does it start with a J? Yes, it starts with a J. And this was Jamai Raja, and we created a franchise out of it. Ashwini Yadi, Ravi Dubey, Nia Sharma, Achint, all of them put this together. I can tell you it's a blockbuster hit for us. We plan to do another one very soon. But before that, let Ravi talk about it. So my question is, the next season becomes Jamai 3.0? Does it become a second of two, so it's 2 into 2, Jamai 4.0? What does it become? It's a math class. It is. Really want to know what it's going to be. I've always been bad at maths, but I think good at choosing our shows. Yeah. I think that's so, the more handy skill you need. So that's good. So first of all, again, everybody has been saying it. Happy second anniversary, Z5. Tarun sir, Aparna ma'am, Puneet sir. And thank you so much for having the kind of faith that you've had in me throughout the journey of Jamai 2.0. Thank you. Thank you, sir. And I don't know what to say. Everybody has been saying their show is the best. Tarun sir said it, man. You just said it. Mine is a blockbuster, so. So you can change the trend, and by telling us which of the other shows is your favorite. Besides which, yours. See, one show that I'm really waiting for is Siege. My great friend Arjun is there. I'm waiting for Casino because my great friend Karan is in it. And I'm waiting for all the other shows on. So basically your friends, you're biased, yeah. And what Poison, you're saying. I've seen Poison. Yeah, no. Okay, I've seen Poison. My friend wasn't there, but I've seen Poison and it's a lovely show. Excellent. Well, congratulations and all the best. And I want to know the name reveal very quickly. That's for Tarun sir to decide. The other thing that we are doing this year is the direct-to-digital movies that I spoke about. And today we launched a really nice film that Reliance Entertainment made for us. It's their first direct-to-digital. And it's an interesting film set up in the emergency period. Deals with Nasbandi. And there is Shweta Basu somewhere here. Oh, yes, where there she is. Oh, there she is. Yes. Let's get a mic to you. Yeah. Ravi, can you pass it to Neil? Neil, can you just go and, straight down. Thank she you. She and Devendu and Sheetal have done a really nice film. She also is really a big face on the platform because her film Tashkent Files did an amazing job for us. It was our sleeper hit for last year. When we bought it, we didn't think it's going to do so well, but it just kept growing. And I think she did a stupendous job there. We saw that film and we said we wanted her on another one, and this time exclusively to us. So thank you, Shweta. Thank you. And let her tell us a little bit about this film. Thank you so much, and congratulations to you and Z5 for completing second year. And hi, everyone. Shukrana releases today on Z5, and it is set in the emergency period. And we all have read or heard stories about the emergency in a very dark and serious tone. But we have presented our film with equal responsibility, sensitivity about an ordinary man's life and interpersonal relationships and world, how it collapses, because state has imposed something, and it had to be in a light manner so that, of course, it penetrates and more people get to watch it, and with some lightness in it, and of course, with sensitivity.
It is amazing. I think my takeaway from Shukrani was, you know, we always speak about being apolitical and not commenting and being politically apathetic. I think Shukrani sets a great example that whether you choose or not, you are by default affected by state. And that was great, and I hope people are going to watch and love the film. With 2 years of Z5, past 1 year, it's been my third association with Z5. First was, of course, the Tashkent Files on the platform. Second was a cine play that I did. And I've never done theater, so for me, reading and blocking like a play and then shooting it like a video format was amazing, innovative. And now I have a direct-to-digital film happening. So I think that speaks about the volumes that Z5 is already doing and, you know, touching different formats and subjects. Also, lastly, just ending it here, I've been hearing every series and films, you know, log lines, a little concept, and congratulations to all of you here. I think end of the day, whether you're a content creator or an actor or any technician, we all are in this because we are audience first, and as an audience, all your projects are the best, guys. Log lines. When I just started laughing when it said penetrating with lightness. That's a good tagline for a Nasbandi film, right? That is the tagline for Nasbandi film. Vivek, you didn't say anything. Just come up real quick. Let's get you to say a few words as well about Siege. Yeah. Hi. Good evening, everyone. Right. So I'm playing Captain Rohit Bagga is the name of the character. He is heading Kabat House operation at Mumbai, obviously. Everyone knows what had happened. Most of the content that has been created focuses on Taj for some reason. They kind of ignore the other location. So this one has focused on that. And it's actually a derivation from a book. It's derived from the book. The screenplay has been adapted. And yeah, it's NSG. You know, jitna bhi bolo, utna kam hai. It's the only intervention force that we have. And I feel really, really proud. The moment I got the call, I pounced on it. And I'm just really thrilled to be a part of this show. So thank you, Tarun. And thank you, Z5. This is my gift back. Ah, yes. Yes, yes, yes. So we have to talk about that. Yeah, thank you very much. I hope we are all looking forward to State of Siege because I am. I can't wait. I don't know when Tarun decides to launch it finally. When Yeah, so yeah, really excited to be part of it. Excellent, and congratulations on the project. Thank you so much for being here. I'm going to take this from you. Excellent. All right, so that was just a sort of a, it was almost like a trailer, right? We're telling you about all the exciting content that's coming up in the next few months. But right now, you know, they say that to know where you're going, it's very important to know where you came from. That's my logline for the awards, right? We're going to give awards now, right? So the ones who... So a lot of people are saying their shows were the best and, you know, are the best. And yeah. But honestly, if you get an award only then, right? Does it work? So I say that. Everybody's a winner, except the people not with trophies at the end. You're not, but try again next year, right? So that's okay. All right. So can we play the AV, please? Pump it up. Pump it up. Pump up the jam, man. So we have got... we had 14 trophies to give away. But a lot of people who I consider my friends have behaved very badly with me over the last 1 hour. So I've cut it down to 2 trophies that we're giving away. So that's all we'll be doing this evening. You can meet me later backstage and perhaps we can negotiate something. No, but there are the 2 trophies we're giving away. Tarun, if I could just request you to hop on stage real quick. Aparna, if we could ask you to join as well. Where's the trophy? Where is it? Oh, it's there, no? Trophy's there. People really think I've stolen it now. We have the most binged show. That's the trophy we're giving, and that's going to Kafir. So Siddharth Malhotra will come and collect that. Give them a big round of applause, please. Siddharth and Sapna coming up.
our evening. And everybody is saying stuff about Valentine's Day. The fact is, we're all happy being here because the true story is that we all love content. That's our first true love. So we're very happy to be here. And obviously, it was only correct that Z5 launched on the 14th of February. So all the best to all of you. A big thank you to all our friends in the media. Thank you for coming out here today. And of course, all the best. And we'll see you next year, the third birthday. What's up? सारे टाइम मांगते ही रहते हो कुछ ना कुछ कभी दिया भी करो मांगते ही रहते हो सारे टाइम क्या चाहिए फोटो सबको बुलाए यहाँ पे सेल्फी नहीं लेंगे ना खड़े होना दो सबको लाइन में एवरीबडी प्लीज कम हियर लाइक अ ग्रुप फोटो क्लास फोटो शॉर्ट पीपल इन फ्रंट टॉल पीपल एट द बैक सो करणवीर इन द फ्रंट मंदना एट द बैक राइट या केन एंड कुणाल आई प्रॉमिस्ड यू 60 मिनट्स लुक एट इट्स वी आर 62 राइट नाउ या Should we just move some of these sofas as well? आई थिंक ओटीटी प्लेटफॉर्म को लेकर मैं यही कहूँगा कि ये नेक्स्ट स्टेप है टुवर्ड्स एंटरटेनमेंट सिनेमा में हम लोग देखते हैं फिल्में और काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो नहीं कह पाते हैं हम सिनेमा के ऊपर क्योंकि कुछ कहानियाँ ऐसी होती हैं जो शायद बहुत एलैबोरेट तरीके से कहनी चाहिए या उनको विस्तार से बताना चाहिए तो ओटीटी प्लेटफॉर्म बहुत अच्छा मीडियम है उस तरह की कहानियाँ कहने के लिए आप उसको एपिसोड्स में बांट के और काफ़ी अच्छे तरीके से कह सकते हैं और जो प्रोसेस फिल्म मेकिंग का है उसी तरह की समझ लीजिए एक ढाई घंटे की फिल्म के बजाय 5-6 घंटे की फिल्म जो है अलग अलग पार्ट्स में दिखा सकते हैं तो इट्स अ ग्रेट ग्रेट स्टेप इन एंटरटेनमेंट एट द सेम टाइम मैं ये कहूँगा कि Z5 जिस तरह से आगे बढ़ रहा है और मैं खुशकिस्मत हूँ कि मैं अपना पहला जो सीरीज़ है स्टेट ऑफ सीज 2611 जो 2611 अटैक्स के ऊपर है वो Z5 के साथ में OTT प्लेटफॉर्म्स में शुरुआत कर रहा हूँ उनकी सेकेंड एनिवर्सरी है मेरी बहुत बहुत शुभकामनाएं इस तरह से सेकेंड नहीं 20वीं एनिवर्सरी भी मना सके Z5 एज वन ऑफ द बिगेस्ट प्लेटफॉर्म्स इन द वर्ल्ड बहुत खुशकिस्मत हूँ कि उनके साथ इस तरह के शो के साथ सीरीज़ के साथ शुरुआत कर रहा हूँ जो कि NSG के कमांडोज को जो रिस्पेक्ट मिलनी चाहिए या जो उनकी कहानी बतानी चाहिए 2611 के दौरान वो बताई जा रही है और मैं इसमें प्ले कर रहा हूँ कर्नल सुनील शेरोन जो हमारे कमांडिंग ऑफिसर थे NSG के उनका पार्ट प्ले कर रहा हूँ एज कुणाल सहोटा कब तक स्ट्रीमिंग हो जाएगी ये मुझे लगता है मार्च में रिलीज़ हो जाएगी अभी टेंटेटिव डेट हम लोग डिसाइड कर रहे हैं कि कब रिलीज़ करें और उम्मीद करता हूँ आप लोगों को पसंद आएगी मैं प्ले कर रहा हूँ कर्नल कुणाल सहोटा जो कि कर्नल सुनील शेरोन अब वो ब्रिगेडियर हैं
उनका रोल प्ले कर रहा हूँ। वो कमांडिंग ऑफिसर थे इस एनएसजी यूनिट के जो दिल्ली से मुंबई आई थी, जो जितने भी एनएसजी कमांडोज आए थे जिन्होंने मुंबई सिटी को उस टाइम पर रेस्क्यू किया, ताज पे और नरिमन हाउस पे, हर जगह पे जहाँ पर एनएसजी कमांडोज की कार्रवाई रही, उन सब के यूनिट कमांडर थे। और दिस इज़ अ लीडिंग रोल इन दिस सीरीज कॉल्ड स्टेट ऑफ सीज 26/11। और कर्नल सुनील शेरोन को आमतौर पर डिफेंस सर्विसेज में कहा जाता है द बुलेट कैचर, बिकॉज उनके 3 बार बुलेट वुंड्स हैं, 3 बार गोली लग चुकी है उनको, 1 बार उनके चेहरे से भी। तो हम लोगों ने कोशिश की कि थोड़ा सा लिबर्टी ले विद ड्यू रिस्पेक्ट्स टू हिज वुंड्स, तो मेकअप भी उस तरह का किया है, मेरे चेहरे पे भी पूरा एक काफ़ी पीछे तक जाता हुआ निशान है। और उसके बावजूद भी उनकी बहादुरी और साहस के किस्से जो है हम लोग सुनते आ रहे थे, और आई एम फीलिंग वेरी लकी टू प्ले हिम। सर, कितना चैलेंजिंग था आपके लिए इस कैरेक्टर में जाना और उस तरीके का प्ले करना, कितना आपने प्रिपेयर किया अपने आप को? बहुत चैलेंजिंग मैं इसलिए कहूँगा क्योंकि हम लोगों ने अभी तक सिर्फ कहानियाँ सुनी होती हैं एनएसजी की। जो एनएसजी जो यूनिट होती हैं, जो एनएसजी के जो कमांडोज होते हैं, वो सर्वस्त्र एकदम, मतलब बिल्कुल किसी भी जिसको बोलते हैं एक्सपेक्टेशन से परे होकर अपनी कार्रवाई करते हैं। किसी भी तरह की मतलब जिसको बोलते हैं कोई दिमाग पर आपके इमोशन या किसी तरह की भी कोई चीज़ आने नहीं देते, बहुत ही ज़्यादा मैकेनिकल, टेक्निकल और एकदम प्रिसिशन के साथ, मेडिकल प्रिसिशन के साथ अपना ऑपरेशन करते हैं। सबसे ज़्यादा मुश्किल बात एनएसजी के कमांडर्स के साथ ये होती है कि वो सिर्फ ना ही रेस्क्यू करते हैं बल्कि उनको एक ऑफेंसिव स्टेप भी लेना पड़ता है, काउंटर जो स्टेप है वो भी लेना पड़ता है। और एनएसजी की एक बड़ी फेमस लाइन है कि वन शॉट वन किल, नो लक ऑल स्किल। तो ये बहुत कमाल की चीज़ है कि मतलब उनकी प्रिसिशन और उनकी ट्रेनिंग इतनी ज़्यादा कड़क होती है कि कहीं भी कोई गलती या किसी तरह की कोई कोई चूक नहीं कर सकते। और इस तरह के रोल में आना, अपने आप को ढालना थोड़ा सा मुश्किल था क्योंकि आपको फिज़िकली अपने आप को ट्रांसफॉर्म करना पड़ता है, जैसे मैंने किया, चाहे वो आपका एक एटीट्यूड हो या फिर आपके लुक हो आर्मी के कमांडोज की तरह, या फिर आपकी एजिलिटी हो, या फिर ठीक है बंदूक उठाकर और फायर करना तो सब लोग जानते हैं, मगर किस तरह से एनर्जी के कमांडोज ऑपरेट करते हैं अपने वेपन्स को। हमारे साथ हमारे शो के कंसल्टेंट थे कर्नल सुनील सेन, संदीप सेन साहब थे, जो वो जो है उन्होंने नरिमन हाउस, खबाड़ हाउस को रेस्क्यू किया था, तो वो हमारे सीरीज पे कंसल्टेंट हैं, उन्होंने सारी की सारी ट्रेनिंग और सारी सुपरविजन हमारे साथ की। और जिस तरह से हम लोगों ने काम किया है इसमें, मैं सारा श्रेय उनको देना चाहूँगा। थैंक यू हाय, गुड इवनिंग। बहुत ही बेहतरीन यार, मैं तो एक्चुअली पता ही नहीं चला, 2 साल यहाँ पे आने के बाद पता चला कि 2 साल भी सेलिब्रेट हो रहे हैं यहाँ पे। अभी ऐसा लग रहा था कि अभी तो आए थे, वो रंगबाज आया था, फाइनल कॉल आया था, एंड आई वॉच्ड ऑल ऑफ देम, क्योंकि मुझे लगता है कि हमारा जो होता है ना स्वदेशी गुड, जैसे महात्मा जी बोलते थे कि बॉयकॉट करो, लेकिन यहाँ पे हम बॉयकॉट नहीं करें क्योंकि कंटेंट इज़ कंटेंट, बट आई एम एक्सट्रीम प्राउड ऑफ Z5 दैट देव बीन प्रोड्यूसिंग मोर देन 100, देव ऑलरेडी प्रोड्यूस्ड मोर देन 100 शोज इन दीज पास्ट 2 years, एंड ईच वन ऑफ देम लुक्स डिफरेंट टू दी अदर, एंड they've come a long way in the 2 years, and I think the lineup looks pretty strong, pretty solid also. बहुत सारे genre में, अलग अलग type के genres में shows बन रहे हैं, so मुबारकबाद देना चाहूँगा Z5 को। और जी, मेरा कैरेक्टर का नाम कैप्टन रोहित बग्गा है, जो कि काबत हाउस को नारिमन पॉइंट पे रेस्क्यू करने के लिए गए थे, और वो अपनी छुट्टी लेकर घर पर गए थे, अपनी शादी लड़की चूज़ करके रखी हुई थी और पेरेंट्स से मिलवाना चाह रहे थे, लेकिन उनको जब ये न्यूज़ मिली तो उन्होंने तुरंत वो कॉल ऑफ किया, एंड देन ही वॉलंटियर्ड टू बी अ पार्ट ऑफ द ऑपरेशन। सो दैट्स ऑल आई कैन टॉक अबाउट राइट नाउ, बिकॉज यू नो दिस इज़ अ रियल कैरेक्टर, दिस इज नॉट फिक्शन दैट वी टॉकिंग अबाउट, एंड इट्स बीन डायरेक्टेड बाय अ हॉलीवुड डायरेक्टर, एंड द DOP इज़ ऑल्सो फ्रॉम हॉलीवुड।
सो जो शॉट टेकिंग है बहुत ही अलग टाइप की है, मतलब बहुत इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं. एंड आई एम वेरी वेरी एक्साइटेड एंड रियली लुकिंग फॉरवर्ड टू दिस शो. थैंक यू. आप लोग इंजॉय कीजिए. आपको कैसा लगा कॉन्टेंट? सुपर्ब ना, बहुत ही रॉकिंग है. सो कीप वॉचिंग Z5. चिकन मसाला जो कि काफ़ी अप्रिशिएट की गई, काफ़ी पसंद की गई. और अब मैं Z5 ओरिजिनल एक सीरीज़ कर रहा हूँ जिसका नाम नक्सल है और बहुत ही डिफरेंट किस्म का शो है. मैंने अभी तक अपने पूरे करियर में इस तरह का कैरेक्टर नहीं प्ले किया या इस तरह की कोई मैंने शो नहीं किया. बहुत ही डिफरेंट सेटअप है. कुणाल कोहली डायरेक्टर हैं और मैं बहुत ज़रा नर्वस और एक्साइटेड हूँ इस शो को शूट करने के लिए. मुझसे 4-5 साल पहले लोग पूछते थे, या 4-5 भी नहीं, यूँ कहूँगा कि 2-3 साल पहले मुझसे पूछते थे कि क्या इसका कोई भविष्य है, क्या डिजिटल प्लेटफॉर्म का कोई फ्यूचर है. और देखिए आज इतनी बड़े इवेंट्स हो रहे हैं और इतने सारे बड़े बड़े सीरीज़ बन रही हैं, इतने अच्छे अच्छे टेक्नीशियंस, इतने अच्छे अच्छे डायरेक्टर्स, एक्टर्स सब साथ में मिलकर इतनी अच्छी सीरीज़ बना रहे हैं. तो मुझे लगता है कि बहुत ही बड़ा भविष्य है, बहुत जल्द और बड़ा होगा, क्योंकि जिस तरह का कंटेंट आ रहा है और जिस तरह की सहूलियत व्यूअर्स को है कि वो कभी भी कहीं पर बैठ के देख सकते हैं. तो आई थिंक दिस इज़ द फ्यूचर. एक्चुअली हम फ्यूचर में. थैंक यू. सिर्फ 2 साल में इस तरीके की बॉलीवुड और बड़े बड़े प्लेयर्स जो हैं, जो इंटरनेशनल प्लेयर्स हैं, और उनके सामने इतना बड़ा और इतना ज़बरदस्त कंपटीशन बन करके सामने आया है Z5. एंड इट्स रियली अमेजिंग. एंड आई एम आल्सो वेरी लकी दैट दे हैड द काइंड ऑफ फेथ इन मी एज अ परफॉर्मर, यू नो, इन थ्रू आउट Jamai 2.0 एंड आफ्टर दैट ऑल्सो. एंड इट्स फैबुलस. आई एम वेरी प्राउड एंड हैप्पी टू बी अ पार्ट ऑफ द Z5 फैमिली. 2020 में भी अभी कुछ सीरीज आने वाली है. yeah. रोमांटिक तो होगा, रोमांस तो होगा, बाकी डिटेल्स मैं आपको बाद में दूंगा. जी जी कुछ आप किस तरह से सेलिब्रेट करते हैं, आप थोड़ा बताना चाहें, मतलब किसके साथ सेलिब्रेट करते हैं, मतलब मैम के साथ? नहीं, सरगुन के साथ ही सेलिब्रेट करता हूँ. हैप्पी वैलेंटाइंस डे टू यू टू. नहीं बट आप सभी को वैलेंटाइंस डे की बहुत बहुत शुभकामनाएं. मैं, अगर आप मुझसे दिल से पूछें तो मैं बहुत ज़्यादा नहीं बोल पाऊँगा वैलेंटाइंस डे के बारे में. मुझे ऐसा लगता है कि आप अपने रिलेशनशिप को रोज़ सेलिब्रेट कर सकते हैं. ये थोड़ा ग्रीटिंग कार्ड बेचने का अच्छा तरीका है, बिक जाते हैं एक दिन के नाम पर ग्रीटिंग कार्ड्स. बट बेसिकली यू हैव टू रिस्पेक्ट एंड अप्रिशिएट एंड लव योर पार्टनर एवरी सिंगल डे. आई एम नॉट स्पीक अबाउट देयर मेनी पीपल, यू नो, हु कैन बी. अरे सो Z5 की ये दूसरी साल की राय, वेरी हैप्पी सेकेंड बर्थडे Z5. एंड 2 साल के अंदर इतना वॉल्यूम इन्होंने क्रिएट कर दिया है, इस तरीके के ज़बरदस्त शोज़ लेकर के आ चुके हैं. मुझे पता है कि 2020 का लाइनअप मैं अभी देख करके आया हूँ. इट्स एब्सोल्युटली फैंटास्टिक एंड आई एम पर्सनली एज ए कंज्यूमर वेरी वेरी एक्साइटेड अबाउट इट. एंड जब आप देखेंगे, आपको वक्त नहीं मिला होगा फिलहाल, बट आप ज़रूर देखिएगा उसका वीडियो Z5 ने डाला होगा इंस्टाग्राम पर. चक्रा ऑल द बेस्ट. थैंक यू. जी आई एम सो एक्साइटेड. सबसे पहले तो जी की टीम को, Z5 को सेकेंड बर्थडे के लिए कंग्रेचुलेशंस. एंड इस एक साल में, इन 2 सालों में से पिछले 1 साल में Z5 के साथ मेरा ये तीसरा एसोसिएशन है. सबसे पहले ताशकंद फाइल Z5 पर आया, उसके बाद मैंने एक सीने प्ले किया और अब डायरेक्टर डिजिटल फिल्म शुक्रानू आज 14 फरवरी को रिलीज़ हुई है. सो वेरी एक्साइटेड. वी ऑलरेडी गेटिंग लवली रिव्यूज़ फॉर द फिल्म एंड आई होप एवरीवन इज़ गोना वॉच इट. लुकिंग फॉरवर्ड टू एवरीवन्स फीडबैक. मैं, जैसे कि हमने सुना प्रेस कॉन्फ्रेंस में, जैसे बात किया जा रहा था दैट यू नो इट्स हर तरह के सब्जेक्ट्स, जितने भी कॉन्सेप्ट्स और जितने भी टीम्स आए थे वो अपने अपने सीरीज़ और फिल्मों के बारे में बात कर रहे थे. एंड एंड ऑफ द डे हम एज एन एक्टर्स, हम कंटेंट क्रिएटर्स हैं तो सबसे पहले ऑडियंस ही.
सो आई थिंक इट्स अमेजिंग एज एन ऑडियंस आई एम वेरी हैप्पी एंड लुकिंग फॉरवर्ड टू कि इतना नया कॉन्टेंट देखने को मिल रहा है एंड दैट्स बिकॉज ऑफ द OTT प्लेटफॉर्म. OTT के आने के बाद आई थिंक दैट लाइन दैट वी हैड ऑफ टेलीविजन एंड फिल्म हैज़ ऑल्सो ब्लर्ड. नाउ यू नो एवरीबडी इज डूइंग OTT एंड डूइंग गुड वर्क. सो आई थिंक इट्स अ ग्रेट टाइम. टुडे वी हैव शेफाली शाह एंड नीना गुप्ता एंड Pankaj Tripathi leading the way and their character driven stories and not star driven stories, so that's amazing. I hope so. I hope ki association jari rahe Z5 ke sath Shukrano ke baad. Thank you. Thanks so much. Thank you. Thank you. Hello. नहीं आप लोग की क्या गलती है? लॉक करो. व्हाई व्हाई इज इन द लॉक इज लॉक इज थैंक यू. विश यू ऑल द सेम. वैलेंटाइंस डे के लिए नहीं, ट्रस्ट मी टुडे इज बिन जस्ट अ नॉर्मल रेगुलर डे. थोड़े मैसेजेस आए, एक दो जनों ने फूल भेजे, फैमिली से बात करा. एंड आई थिंक स्पेशल इसलिए है दिस ईयर बिकॉज दिस इज माई डेब्यू ऑन द वेब स्पेस एंड आई एम जेन्युइनली एक्साइटेड अबाउट अ शो आफ्टर रियली लॉन्ग टाइम. आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू समथिंग एंड इट इज दिस. सो दिस वैलेंटाइंस डे इज जेन्युइनली वेरी वेरी स्पेशल. यू नो मेरे को याद है कि आप ना जब भी मेरे को इंटरव्यूज पे मिलते हो आप बोलते हो हम आपको ज़्यादा क्यों नहीं देखते स्क्रीन पे, हम आपको नेक्स्ट कब देखेंगे. तो अब आपको 2020 में दो अलग अलग रूप दिखाएंगे. एक रोम कॉम स्पेस की पूजा चोपड़ा दिखाएंगे और एक एक्शन स्पेस पूजा चोपड़ा. सो इट्स लाइक टू एक्सट्रीमली डाइवर्स डिफरेंट स्पेसेस एंड इन नेक्स्ट 2-3 months बिकॉज बबलू बैचलर रिलीज इज ऑन 12th of March एंड दिस 20th of March एंड दिस वन रिलीज इज ऑन द 30th of April. क्या विश करना चाहूँगी? आई विश फॉर 100 more shows. दे ऑलरेडी हैव 100 shows. आई एम होपिंग दैट बाय द 3rd year anniversary दे शुड हैव 100 more shows एंड आर शो शुड कलेक्ट द ट्रॉफी नेक्स्ट ईयर. बट हैप्पी बर्थडे Z5 एंड आई एम सो हैप्पी टू बी अ पार्ट ऑफ द Z5 फैमिली. नहीं, मैं मानता हूँ कि ये फ्यूचर है. ये फ्यूचर बहुत सालों से था मगर 2 साल आज कंप्लीट किया है Z5 ने. और मैं मेरी बहुत बहुत शुभकामनाएं पूरी टीम को, पुनीत सर को, तरुण सर को. और मैं जानता हूं कि बहुत मेहनत जाती है एक शो बनाने में. यहां 100 shows के ऊपर साल में कैटर कर रहे हैं. जैसे आपने आज इवेंट में देखा ही होगा कि किस किस्म का प्लेटफॉर्म, किस तरीके से टेक्नोलॉजी को भी अपनाते हुए इन्होंने इतनी सारी तरक्कियाँ की हैं. तो उसके लिए मेरी बहुत हार्दिक शुभकामनाएं. आपकी भी एक सीरीज आने वाली है? जी नहीं, मैं एक फिल्म कर रहा हूँ. मैं डायरेक्ट टू OTT एक प्रिजन ब्रेक के ऊपर एक फिल्म है. प्रवाल रमन जी फिल्म के डायरेक्टर हैं और बहुत ही इंटरेस्टिंग किरदार है. करीबन 7 looks हैं मेरे फिल्म में. मल्टीपल पर्सनैलिटी के ऊपर आधारित है और थोड़ा मुश्किल है. तो उम्मीद कर रहा हूँ कि आप सभी को पसंद आए. थोड़ा एक्सपेरिमेंटल है और 7 Khoon Maaf, वज़ीर, न्यूयॉर्क जेल, ऐसी सारी फिल्में करने के बाद शायद आज वापस एक मौका मिला है कि एक ऐसा किरदार करूँ जो थोड़ा अनप्रिडिक्टेबल नेचर का है. बहुत ही पॉपुलर कैरेक्टर के ऊपर आधारित है. मैं नाम नहीं ले पाऊँगा मगर बहुत जल्द आप सभी को मालूम नहीं पड़ जाएगा. नहीं, बिल्कुल नहीं डराने वाला तो नहीं. ये रोमांटिक फिल्म तो नहीं है, एक थ्रिलर है. जैसे मैंने आपसे कहा कि प्रिजन ब्रेक के ऊपर है. तो जो किरदार है वो जाहिर सी बात है कि बहुत ही शातिर दिमाग का था और किस किस्म से, किस तरीके से उसने बहुत लोगों को या तो कॉन किया है. कॉन आर्टिस्ट है, बहुत अव्वल नंबर का एक किस्म का दिलचस्प पर्सनैलिटी है जो मैं कह सकता हूँ. और कैसे बहुत सारे देशों को एक किस्म से चूना लगा के निकल गया. तो उसके साथ साथ जी हाँ, एक प्रिजन ब्रेक क्यों प्लांट किया गया था
और उसके पीछे की कहानी क्या थी कि किस वजह से एक छोटे से कारण की वजह से उसने इतना एक बड़ा प्लान किया था और वो भी इतने बड़े जेल के कितने बड़े महारथियों को यू नो चकमा देके निकल गया. तो आई थिंक दैट्स इम्पोर्टेंट. एक आपके अंदाज में एक विश Z5. यस नील नितिन मुकेश विशिंग Z5 ऑल द वे बेस्ट एंड कांग्रेचुलेशंस ऑन वैलेंटाइंस डे. यू ऑल हैव कंप्लीटेड 2 इयर्स सो ऑल माय लव टू यू. सी यू गाइस. थैंक यू जी. थैंक यू सो मच. सर प्लीज. हाँ क्या करना है. चलो रोल है. ऑलराइट सर, मुझे ये नहीं पता कि आज से 2 साल पहले लोग ये बोल रहे थे कि सर ये कितना हमारे हिंदुस्तान सिनेमा में सक्सेस हो पाएगा नहीं, लेकिन अब हम देख रहे हैं कि सेकेंड ईयर एनिवर्सरी है, पूरे हिंदुस्तान में ये जाल बिछा कर रखा हुआ है. तो अब आप कैसे देखते हैं जो ये पिछले 2 साल पहले जो आपसे सवाल पूछे जा रहे थे कि कैसे होगा ये, जहाँ कि हमारा इंडियन सिनेमा बहुत ही स्ट्रांग है. तो अब हम देख रहे हैं कि Z5 ने पूरी तरह से जाल बिछा कर रखा. तो कैसे देखते हैं आप इस 2 साल के करियर में. देखिए 2 साल पहले हमसे ये पूछा गया था कि आप लास्ट एंट्रेंट हैं इस मार्केट में तो आप कैसे कम्पीट करेंगे. तो हमने कहा था कि उस टाइम भी कि हम एक ही चीज़ पे कम्पीट कर सकते हैं, वो है कंटेंट और हमारे व्यूअर्स का प्यार और मोहब्बत. आई थिंक हमने वो प्रूव किया है पिछले 2 साल के अंदर कि करेक्टिवली हम सबसे ज़्यादा कंटेंट प्रोड्यूस कर सकते हैं, क्वालिटी कंटेंट प्रोड्यूस कर सकते हैं. आगे जाके अभी हमें इसको और बढ़ाना है. अभी तो सिर्फ नींव डाली है हमने. आई थिंक इसको जैसे हम टेलीविज़न में ऑलमोस्ट 700 मिलियन व्यूअर्स से कनेक्ट करते हैं हर हफ्ते, यहाँ तो अभी हम सिर्फ 100 मिलियन ही पहुँच पाए हैं. तो अभी जर्नी बहुत लंबी है और देखिए आगे आगे हम और क्या करते रहेंगे. हमारा इस प्लेटफॉर्म को अभी ग्लोबल स्तर पे भी फैलाना है. तो हमने ऑलरेडी इसको मिडल ईस्ट में और एशिया पैसिफिक में लॉन्च किया है. बहुत जल्द इसको ऑस्ट्रेलिया, यूके, यूरोप वगैरह में लॉन्च करेंगे. तो वही हमारे प्लान्स हैं गोइंग फॉरवर्ड. तो हम ऐसा माने कि आने वाले दिनों में इंटरनेशनल आर्टिस्ट एंड इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पर क्योंकि आपने बताया तो इंटरनेशनल आर्टिस्ट को भी लाकर इंडियन आर्टिस्ट सब पूरा इस तरह से बहुत ही ग्लोबल बनाने वाले हैं, ऐसा हम माने. देखिए हम उन्हीं आर्टिस्ट को लाएंगे जिनको हमारी ऑडियंस सराहे. तो वो अगर इंटरनेशनल ऑडियंसेस चाहेंगे तो हम इंटरनेशनल ऑडियंसेस भी लाएंगे. वो चाहेंगे कि हम कुछ मार्केट से कंटेंट लेके आए उनके लिए तो वो भी हम करेंगे. तो काफ़ी प्लान्स हैं. एंड जितने भी सेलिब्रिटीज यहाँ पर हैं हर किसी के पास Z5 से रिलेटेड कुछ ना कुछ प्रोजेक्ट है. तो कैसे देखते हैं आप, हर कोई एक्साइटेड है एंड हर किसी ने बताया कि मेरे हॉरर आने वाली है, रोमांटिक आने वाली है, वेब सीरीज है, तो सभी यहाँ पर एक्साइटेड हैं. आप कैसे देखते हैं इस 2 ईयर की जर्नी. देखिए हमने बहुत जल्दी सीखने की कोशिश की है कि जो हमारे कंपटीशन ने पिछले 6-7 सालों में किया है उसको हम जल्द से जल्द कैसे मुकाम पे पहुंचा सके. और आई थिंक 2 साल में हमने प्रूव किया है कि हमारी टेक्नोलॉजी, हमारी कंटेंट कैपेबिलिटी किसी से कम नहीं है. मैं ये नहीं कहूँगा किसी से बेहतर है पर डेफिनेटली किसी से कम तो बिल्कुल भी नहीं. तो आगे जाके मुझे यकीन है कि हमारे दर्शक इसे और सराहेंगे और लोग जुड़ते जाएंगे. तो कारमा है, लोग जुड़ते जाएंगे इसमें. थैंक यू जी, थैंक यू सो मच. धन्यवाद. गुड लक. चलो रोल है सबका. ऑलराइट सो वेट स्टार्ट. सो सेकंड एनिवर्सरी के मौके पर आप सभी यहां प्रेजेंट हैं Z5 जी. आप बताइए कि बड़ा ही खुश हूं मैं. Z5 की सेकंड एनिवर्सरी है और मेरे करियर में पहला मौका है जो मैंने Z के साथ काम किया है. पिछले 8 साल से टीवी कर रहा हूँ एंड आई नेवर हैड अ चांस टू वर्क विद हिम. तो नेवर किस योर बेस्ट फ्रेंड विच रिलीज दिस ईयर हैज़ बीन माय फर्स्ट एसोसिएशन. बहुत ही मज़ा आया. इट्स रिसीव सच अ हार्ट वार्मिंग रिस्पॉन्स ऑडियंसेज से कि बड़ा मज़ा आया. आई थिंक जो शुरुआत हुई है बहुत ही बेहतरीन. 2020 में भी कुछ Z5 के साथ में आपका एसोसिएशन है चलता रहेगा. आई थिंक Season 1 आया है. You know, hopefully you'll hear more announcements soon. Hi. Shukriya. आपने देखी? हाँ, बहुत ही अच्छी web series. Thank you. तो कैसा रहा experience और थोड़ा अगर आप मुझे बताना चाहिए किस तरह का appreciation मिला आपके friends? मैं आपसे मिला था जब हमारा launch हुआ था. हाँ,
इट्स बीन वेरी वेरी गुड यार. मतलब टू बी ऑनेस्ट, मैं एक बार काम करता हूँ, आई डोंट एक्सपेक्ट टू मच फ्रॉम इट. मेरा मेन क्राइटेरिया होता है आई शुड रियली एंजॉय मेकिंग इट, विच आई रियली डिड. बट दिस इज रिसीव्ड लव फ्रॉम ऑल एज ग्रुप्स, विच इज बीन सो ब्यूटिफुल. आई थिंक बहुत अभी जो आई थिंक डिजिटल प्लेटफॉर्म पे जो वायलेंस और सेक्स और थ्रिल चल रहा है, उसके बीच में एक रिलेटेबल कहानी आई है, एंड आई थिंक दैट्स व्हाट पीपल हैव एंजॉयड, एंड आई एम जस्ट हैप्पी दैट यू नो लोगों को अच्छी लगी है. यार ये तो सीक्रेट है, अगर मैंने आपको बता दी तो सभी ये करने लगेंगे ना. तो ये मेरे प्रोफेशन का एक ट्रेड सीक्रेट है, वो मैं अपने पास रखूँगा. देखो आप दाढ़ी उगा लो, फिर दाढ़ी शेव करना, 5 साल वैसे ही कम हो जाएंगे. उसके बाद वाली जो सीक्रेट है वो मैं बताऊंगा नहीं, वो मेरी है. जिस किस तरीके से, तो आंखों से देखता हूँ मैं तो. मुझे ना एज एन एक्टर आई डोंट नो, बट एज एन ऑडियंस आई रियली एंजॉय वॉचिंग द कॉन्टेंट जो Z5 पे बन रहा है, बाकी के प्लेटफॉर्म से भी बन रहा है. मुझे बड़ा मजा आता है. मुझे लगता है आई एम वेरी ग्रीडी एज एन आर्टिस्ट कि ऐसी कहानियाँ कहने का मौका मिल रहा है अब आपको, क्योंकि इसके पहले सिर्फ टेलीविजन था या सिनेमा, जो बहुत ही अलग माध्यम है जिसमें कहानी या तो 2 घंटे में कही, 2.5 घंटे में कही जाती है या सालों साल कही जाती है. अब एक ऐसा माध्यम आया है जो उन दोनों के बीच का ब्रिज है, जिसमें आज आप रिलेटेबल कहानी कह सकते हैं, अपनी भाषा में कह सकते हैं, अलग अलग भाषाओं में कह सकते हैं. तो आई थिंक एज एन ऑडियंस एज एन ऑल्सो एज एन एक्टर आई एम वेरी एक्साइटेड अबाउट दैट. बहुत कुछ चल रहा है पर जब तक अनाउंस नहीं होगा आई थिंक मेरा कहना सही नहीं होगा, बट अगले कुछ महीनों में आई थिंक आई विल बी एबल टू टॉक अबाउट इट. छोटे पर्दे से बड़े पर्दे की तरफ बहुत सारे एक्टर्स हैं जो रुक कर रहे हैं, तो आपको भी इस तरीके का कोई ऑफर आया है? मुझे तो लगता है इसको छोटा पर्दा कहना सरासर गलत है, क्योंकि आजकल टेलीविजन आता है 65 इंच के स्क्रीन में, वो बिल्कुल छोटा नहीं रहा है. इनफैक्ट फिल्में देखी जाती है आजकल मोबाइल स्क्रीन पे, तो मुझे नहीं पता कौन सा छोटा पर्दा है कौन सा बड़ा है. और अभी तो विद डिजिटल पर्दा ही उठ गया है ना, तो मुझे लगता है अब आप उसके लिए पहचाने जाते हैं जो सबसे इम्पोर्टेंट होता है, जो आपका काम होता है. तो आप अगर अच्छे कलाकार हैं, आप फिल्में कर रहे हैं, डिजिटल कर रहे हैं, या टीवी कर रहे हैं, या तीनों कर रहे हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लोग आपको उतना ही प्यार देंगे, उतना ही सराहेंगे. Thank you so much. All right. I'm keep my phone here. Is it? Yes. Hi. So it's the second year anniversary of Z5. So आप बताइए कि कितने excited हैं आप, क्या कहना चाहेंगे आप? I am actually very excited because I also speak Hindi with Telugu and Tamil. So I have worked with Z5. ऐसा हुआ कि मैं जिन लोगों को जानती हूँ जो मेरे साथ काम कर रहे थे, वो लोग सब लोग Z5 के साथ प्रोजेक्ट्स कर रहे थे. तो इट बिकेम लाइक आई वॉज डूइंग मल्टीपल शोज विद Z5. तो आई स्टार्टेड विद हाई प्रीस्टेस, विच इज़ अ तेलुगु सीरीज, विच इज़ अ वंडरफुल सीरीज. यू कैन वॉच इट इन हिंदी ऑल्सो इफ यू वॉन्ट टू. इट्स अबाउट दिस लेडी जो टैरो कार्ड रीडिंग एंड स्पिरिचुअलिटी के ऊपर, एंड देन शी हैज़ एवरी एपिसोड हैज़ वन केस जो वो एक स्टोरी बताती है. तो इट्स अ वेरी इंटरेस्टिंग शो. इट डिड वेरी वेल. एंड देन उसके बाद आई वेंट ऑन एंड डिड माई Tamil series which is called Fingertip, and that also did very well. It is about digitally hame aajkal social media kaise influence kar raha hai aur kaise kitni takleef ho rahi hai aajkal sabko aur kaise life change ho rahi hai logo ki, is pe ek show banaya gaya hai which is Fingertip. And now finally I'm doing another Telugu series called Chadarangam, which is a Telugu series, and it is a political drama. So it has been wonderful because all three series have been recognized, and as in my career, obviously I do films, and that's how I started, and I'm still doing films. These projects mein kar rahi hu with platforms, they are sort of standing out, and also mere profile mein it is adding like a, you know, a good thing, that something great that I've done. And also because
सेंसर का ज़्यादा आई एम नॉट सेइंग दैट माय शोज़ आर टू बी सेंसर्ड बट देर इज़ अ लॉट ऑफ स्कोप फॉर क्रिएटिविटी एंड आपको काफ़ी सारी फ्रीडम मिलती है क्रिएटिव चीज़ें करने के लिए तो दैट वे इट हैज़ बीन वेरी नाइस. सवाल है जो आप सर ओके श्रीकांत सर एक्चुअली काफ़ी बड़े तेलुगु एक्टर हैं एंड मैं उनको काफ़ी साल से देखते आ रही हूँ उनका काम देखते आ रही हूँ एंड सडनली एक दिन मैंने उनको सेट पे देखा ही इज प्लेइंग अ पॉलिटिशियन दिस सुपरस्टार टर्न्ड इनटू पॉलिटिशियन जो एक सुपरस्टार पॉलिटिक्स में जा रहा है तो उनके बाल बदल के उनका पूरा लुक बदल के वेरी स्लीक वेरी स्मार्ट एंड इट वाज वेरी डिफरेंट क्योंकि किसी को अगर आप सालों से बहुत ही लार्जर देन लाइफ बबली हीरो लुक में देखते आ रहे हैं सडनली इफ यू सी देम इन अ वेरी सीरियस and a very sleek and very politically amazing look you are surprised so he's amazing obviously wo kafi saal se industry mein hai and mujhe aisa kabhi feel nahi hua ki main nahi hu industry mein and, you know sort of treatment is like a newcomer it was never like that so I had real real good fun and I have a lot of respect for Shrikant sir. Thank you. C5 pe I don't know Hindi. I'm a Telugu girl though. That meri paidaishi Nagpur mein hui hai. So that is how I speak Hindi and a little bit of Marathi. मुझे कोई मराठी में अगर कुछ बोला तो मुझे समझ में आएगा. So but I am a South Indian and I am a Telugu. I will clarify on that. I am a Telugu, but we don't speak Telugu at home. So it is very, मतलब मैं जब हैदराबाद में when we moved, it was very much like a North Indian moving to South and everyone looked at me like कि अरे ये लड़की मतलब कहाँ से आई है हिंदी बात करती है मराठी बात करती है उसको तेलुगु नहीं आता when she's saying she's Telugu. So very confusing for everyone. बट इट्स अबाउट आपके क्वेश्चन के आंसर देना चाह रही हूँ अभी इट्स अबाउट आर्ट बेसिकली इफ़ यू सी माई करियर द फिल्म दैट आई हैव डन दे आर वेरी स्क्रिप्ट ओरिएंटेड दे आर वेरी परफॉर्मेंस ओरिएंटेड तो मेरा हमेशा फोकस वो चीज़ों पर रहा है एंड बाई गॉड्स ग्रेस द पास्ट 3-4 ईयर्स हैव बीन अमेजिंग एंड बॉलीवुड में आना नहीं आना दैट इज़ नेवर लैंग्वेज इज़ नेवर समथिंग दैट आई थॉट ऑफ बिकॉज एज अ साउथ इंडियन आप तेलुगू कर रहे हो तमिल कर रहे हो मे बी कन्नड़ा करोगे मलयालम करोगे तो अगर हिंदी कर लिया तो इट इज़ नॉट लाइक ओ जम्पिंग इट्स जस्ट लाइक ऑब्वियसली इट इंडस्ट्री अलग है बट आर्ट वाइज इट इज़ नॉट डिफरेंट फ्रॉम एंड आई डोंट नो इट डिपेंड्स क्योंकि आजकल एक सीरीज मल्टीपल लैंग्वेजेस में इंडियन एक्टर आर डूइंग नाउ विजय देव या देयर ही आल्सो डूइंग अदर एंड विजय देव कौन था राजेंद्र ओ या सो इट डिपेंड्स ऑन द स्क्रिप्ट एंड थैंक यू सो मच थैंक्स अ लॉट थैंक यू रोलिंग ऑलराइट सो सेकेंड एनिवर्सरी के मौके पर हम सभी यहाँ प्रेजेंट हैं थैंक यू सो सेकेंड एनिवर्सरी के मौके पर हम सभी यहाँ प्रेजेंट हैं आप बताइए कि कैसे देखते हैं ओटीटी प्लेटफॉर्म सबसे पहले तो मैं कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहूँगा तरुण सर को मनोज सर को फॉर कंप्लीटिंग 2 years एंड Z5 आई थिंक इट्स वन ओटीटी प्लेटफॉर्म विच इज़ बहुत अच्छा कॉन्टेंट बना रहे हैं और लोग पसंद भी कर रहे हैं अलग अलग जॉनर्स में अलग अलग लोगों के लिए शोज़ बना रहे हैं और मैंने भी अभी उनके साथ मैं जुड़ा हूँ फैमिली में घुसा डन द शो कॉल स्टेट ऑफ सीज 2611 जो 26/11 जो अटैक्स हुए थे मुंबई पर उस पर बेस्ड है एंड आई एम जस्ट वेटिंग फॉर इट टू रिलीज़ नाउ आई थिंक मार्च में कभी भी इट शुड रिलीज़ और मेरे लिए भी ये मेरा पहला वेब सीरीज़ है तो मेरे को भी बहुत उम्मीदें हैं कि शो अच्छा करे एंड एंड जो जितनी मेहनत हमने की है वो लोगों तक पहुँचे और वो
इस सब्जेक्ट से, इस शो से जुड़े। एन एस जी कमांडो प्ले करना है तो आपको फिटनेस पे पूरा ध्यान देना पड़ेगा। सो आई वॉज डूइंग माई रेगुलर को वर्कआउट्स, जिमिंग, आई टू टेक ट्रेनिंग फ्रॉम कर्नल संदीप सिंह विद द गन्स एंड चलना कैसे है, उस टाइम पे इमोशन क्या था, अ लॉट ऑफ थिंग्स वी टू सिट एंड डिस्कस इन ब्रेन स्टॉर्म एंड देन इवन ऑन जब हम शूट भी कर रहे थे तभी वो हमेशा रहते थे कर्नल संदीप सिंह एंड बहुत मज़ा आया सीख कर और समझ कर। आई थिंक एज एन एक्टर यू कीप लर्निंग, जैसे जैसे रोल्स आपको ऑफर होते हैं, जब आप ट्रेनिंग लेते हो या उस पर काम करते हो, तो एज अ पर्सन ऑल्सो यू आर ग्रोइंग, एज एन एक्टर यू आर ग्रोइंग एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट प्रोसेस, जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो है लर्निंग, तो वो जारी है। कुछ नहीं, अभी थोड़ी देर में मिलूंगा अपनी वाइफ से एंड आई विल स्पेंड टाइम टुगेदर। आई थिंक इट्स अबाउट स्पेंडिंग टाइम विद लव्ड वंस एंड वैसे तो हर दिन मुझे ऑनेस्टली लगता है कि मैं तो इतने साल से हूँ, सो 16 साल हो गए मुझे नेहा के साथ, सो फॉर अस इट इज़ जस्ट अनदर डे, बट यस वी डू सेलिब्रेट बिकॉज व्हेन एवर यू हैव अ चांस टू सेलिब्रेट वी शुड। नो आई डोंट थिंक सो, आई एम अ पार्ट ऑफ नागिन फोर एटलीस्ट एज ऑफ नाउ, तो मुझे कुछ ऐसा पता नहीं। एंड आई थिंक मैंने नागिन वन किया था, फिर टू में थोड़ा सा था, फिर थ्री में एंड गेम हो गया, सो आई डाउट इफ आई एम गोइंग टू बी सीन इन नागिन, बट यस नागिन हैज बीन वन ऑफ माई बिगेस्ट शोज, इट्स बीन ग्रेट एंड जस्ट वांट टू से थैंक यू एकता फॉर गिविंग मी दैट रोल, इट मेड मी हुआ है। लेट्स सी, यू नेवर नो, देखते हैं। I would love to do a show for them. अभी तक कुछ ऐसी बात हुई नहीं है, बट हो सकता है फ्यूचर में कुछ करें साथ। थैंक यू जी। आपने मैंने अभी अभय किया है Z5 के लिए और उसमें इस तरह की बातें होती हैं कि जाल फैलाया गया है और सब, बट आई एम वेरी हैप्पी, कंग्रेचुलेशन टू Z5 ये 2 साल कंप्लीट करने पे। आई विश देम मेनी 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 मोर इयर्स टू कम। OTT प्लेटफॉर्म्स बहुत ही नए हैं और आई थिंक शायद 2 साल पहले लोगों को पता नहीं था कि ये किस तरह रहेंगे या किस तरह की ऑडियंस रहेगी, लेकिन जैसे कि Z5 में आपने देखा है कि इनकी सब्सक्राइबर बेस इतनी बड़ी है और इतना बड़ा एक मार्केट है जो डिजिटल प्लेटफॉर्म्स पे ये शोज़ और ये फिल्में कंज्यूम करते हैं। आई एम वेरी हैप्पी कि हमने भी जो शो किया था अभय हैज बीन सो सक्सेसफुल और इतना पॉपुलर रहा है, सो ऑल द बेस्ट टू ऑल ऑफ अस। एक्चुअली आने वाले दिनों में 2020 में भी हम एसोसिएशन देखेंगे आपका Z5 के साथ? बिल्कुल, अभय सीजन 2 बहुत जल्द शुरू होने वाला है, तो आई एम एक्साइटेड टू स्टार्ट दैट और यही आशा करता हूँ कि जितना प्यार लोगों ने पहले सीजन को दिया उससे थोड़ा ज़्यादा सीजन 2 को दें। तो आपके अंदाज में एक विश? किसको विश कर रहा हूँ? वेरी हैप्पी एनिवर्सरी टू Z5, मे यू हैव मेनी मेनी मोर इयर्स टू कम एंड मे आई बी एसोसिएटेड विद यू फॉर ऑल ऑफ दोस इयर्स। यहाँ ठीक है सर, देखिए सेकंड एनिवर्सरी के मौके पर हम सब यहाँ प्रेजेंट है, तो आप बताइए कैसे देखते हैं आप इस OTT प्लेटफॉर्म को एंड Z5? पिछले साल मेरा बॉस था क्योंकि मैंने उनके लिए एक वेब सीरीज की, मैंने 2-3 फिर देखी। आई एम वेरी प्राउड टू बी एसोसिएटेड विद Z5 और उनको हैप्पी एनिवर्सरी और बहुत साल ओरिजिनल कॉन्टेंट बनाने के लिए उनकी अच्छी सफलता रहे। 2020 में आने वाले दिनों में भी हम आप सर Z5 के साथ एसोसिएशन देखने वाले हैं? वो Z5 के ऊपर है, इफ दे आर स्मार्ट, यस, बट अदरवाइज आई डोंट नो। यस सर,
सभी को अपहरण 2 का इंतजार है लाइक यस अपहरण 2 इज अपकमिंग उसके लिए शूटिंग शुरू होने वाली है कितने एक्साइटेड हैं आप देखिए नौकरी मिली है बहुत एक्साइटेड है ओके सर या अपराध मतलब गलियों में बहुत घूमे उस समय का घूमे क्या भागे कूदे हाँ थैंक यू सर मज़े आए एक दो दीवारें तोड़ी एक दो हड्डियाँ तोड़ी लेकिन मज़े आए आप लोगों को अच्छा लगा तो फिर ठीक था ओके अकड़ बकड़ बम्बे वो 80-90 पूरे 100 रेडी ऑलराइट रोल है सबका रोलिंग माय इट्स सेकंड ईयर एनिवर्सरी के मौके पर हम सभी यहाँ प्रेजेंट हैं जी फाइव तो क्या कहना चाहेंगे आप अपने अंदाज में जिस तरह से ओटीटी प्लेटफॉर्म ने पूरे हिंदुस्तान में जाल बिछा कर रखा है क्या बात है जाल बिछा के रखा है ओटीटी से बहुत एक तो यार बहुत हम लोग फ़ायदेमंद रहे हैं जो कलाकार हैं सारे फनकार हैं एक्टर्स हैं और अभिनेता हैं वो लोग फ़ायदे में रहे बहुत सारे लोगों को काम मिला है मैं खुद अब ओटीटी में आ रहा हूँ बहुत जल्द आप देखने को मिलेगा आपको और तो काफ़ी बढ़िया हो गया यार सारे एक्टर्स के लिए कि उनको इतना सब काम मिला है तो यस और आने वाले दिनों में जो आपकी सीरीज या फिल्म है Z5 की तो थोड़ा उसके बारे में बताइए कि वो तो अभी बता नहीं सकते लेकिन भाव जॉनर देखने को मिलेगा जॉनर देखो ये Z5 में तो मैं बता नहीं सकता अभी कॉन्ट्रैक्ट साइन होने वाला है बस लेकिन मेन है मेरा बहुतवा सम्मान करके एक फिल्म है संजय मिश्रा जी हैं राम कपूर जी हैं उसमें नमित दास है निधि सेन है अभिषेक है तो हम लोगों ने एक फिल्म बनाई है बनारस की कहानी है बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के लौंडों की कहानी है तो लड़कों की कहानी को हम दर्शा रहे हैं और एक पॉलिटिकल सटायर है उसमें एक फ़नी जोन है कॉमेडी है तो वो देखने को मिलेगा आपको वो भी OTT प्लेटफॉर्म में ही देखने को मिलेगा यस अच्छा कोई डांस या स्लो मोशन में जो आप डांस करते हैं उस अंदाज में भी हमें कुछ देखने को मिलेगा आने वाले दिनों वो तो अभी नहीं अभी तो सिर्फ एक्टिंग बेस्ड मिलेगा आने वाले तो चल डांस प्लस चल रहा है ना तो चलते रहेगा यार इनका एक कुछ सवाल हाँ जी अरे क्या हाल है आपका किरदार किस प्रकार का उसमें किरदार मेरा जो है एक स्कूल का लड़का है वो सॉरी यूनिवर्सिटी का लड़का है विश्वविद्यालय का हिंदू विश्वविद्यालय का और बहुत कौन आर्टिस्ट है कौन है इधर का उधर करना माल यहाँ का वहाँ करना और बहुत इम्पल्सिव है तो वो किरदार है मेरा बहुत चैलेंजिंग था क्योंकि संजय मिश्रा जी हैं चैलेंजिंग था कैरेक्टर मेरे लिए क्योंकि संजय मिश्रा जी हैं सामने राम कपूर हैं नमित दास हैं अभिषेक हैं सारे थिएटर के NSD के एक्टर्स हैं ड्रामा स्कूल के तो यार मैं एक बिल्कुल ही अलग प्राणी हूँ उनके सामने तो बहुत कुछ सीखने को मिला मेरे को सीखने को बहुत मिला इससे तो बहुत बढ़िया बात है अरे वाह सिद्धार्थ मेरा दोस्त यार तो बोलना पड़ेगा यार मतलब हाँ जीत जाए तो अच्छा है दोस्त यार थोड़ी पार्टी वार्टी करा देगा मेरे को अच्छा आपके अनुसार हिंदुस्तान का लीडर कैसा होना चाहिए देखिए पॉलिटिकल सवाल है हिंदुस्तान का लीडर वैसा होना चाहिए जो सेकुलरिज्म में बिलीव करे एकता में बिलीव करे और आपके बयान को लेकर काफी कंट्रोवर्सी भी हुई आपने वहां ट्रोल किया गया आप लोग आपको काफी सिटीजनशिप अमेंडमेंट को लेके आपने जो बयान दिया था उसको लेके काफी देखिए सिंपल सा है कि आप क्या CAA को लेकर खुश नहीं है ऐसा कुछ सिंपल सा ये तो मैंने बताया हुआ है ना पूरे इंस्टाग्राम हर जगह बताया हुआ है मेरे को वह खुश नहीं हूँ क्यों नहीं पढ़ा अरे गूगल में लिखा है पूरा एक्ट यार एक्ट पढ़ना है उसमें पढ़ना क्या है देखिए एक्ट पढ़ने की बात नहीं है बात है यू आर मेरे डिस्ट्रॉइंग आपने क्वेश्चन पूछा पूरा करने दीजिए यू आर डिस्ट्रॉइंग द मेरे फैब्रिक ऑफ आवर नेशन इट्स अ फैब्रिक ऑफ आवर नेशन कॉन्स्टिट्यूशन सेकुलरिज्म ये फैब्रिक है आप वो एक्ट पढ़ने बैठूंगा तो माइक खत्म हो जाएंगे भी आपको बताऊंगा तो बहुत बट यस्टरडे आल्सो अमित शाह ने बोला है जिनको मालूम है वो उनसे मिल सकते तो क्या आप मिलने जाएंगे किन से अमित शाह से अपॉइंटमेंट लेंगे मैं क्यों मैं डॉक्टर है वो मेरे दांत का कल अपॉइंटमेंट है पता तुम्हें इतनी दर्द हो रही है मेरे नहीं 5 बजे का अपॉइंटमेंट है इतनी मुश्किल से दिया डॉक्टर ने क्या बताओ इतनी दर्द हो रही है वो 5 बजे का अपॉइंटमेंट है अब उनसे मिलने जाओ कि उनसे मिलने जाओ तुम बताओ नहीं नहीं उन्होंने बोला है कि अगर जिनको ये जो बोल रहे हैं कि गलत गलत या ओके थैंक यू क्या करने आए हो क्या गुंडा बनेगा रे तू अंदर दो ज्यादा पीनी पड़ेगी यार ठीक है
forward. Hi. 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 So it's second year anniversary. Z5, you tell me. How excited are you? Z5 anniversary. मैं काफ़ी एक्साइटेड हूँ एंड ऑल द गुड विशेज टू द Z5 टीम. आई थिंक देव डन अ वेरी गुड जॉब. आई थिंक द वे दे प्रमोट देयर शोज, द वे दे आर कमिंग आउट विद सो मच न्यू कॉन्टेंट, आई थिंक इट्स ग्रेट. सो या मेनी कॉन्ग्रेचुलेशन टू Z5, एवरी वन वर्क्स देयर. बातें तो चल रही हैं बट फिलहाल कुछ साइन नहीं हुआ है तो आई कॉन्ट टॉक अबाउट इट राइट नाउ, बट आई एम श्योर Z5 के साथ एसोसिएशन रहेगा. किस तरह की फिल्में या किस तरह की सीरीज या किस तरह का जॉनर में आना पसंद करती हैं आप? आई थिंक रोम कॉम रोमांटिक जॉनर मुझे ज़्यादा पसंद है, बट आई वुड लाइक टू एक्सपेरिमेंट विद अलॉट मोर जॉनर्स बिकॉज एज एन एक्टर आपको वर्सेटाइल होना चाहिए, तो सब अलग अलग चीज़ें करने में मज़ा भी आएगा. सो आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू डूइंग डिफरेंट जॉनर्स. कितना एंजॉय होने वाला है आपकी तरफ से? कितना एंजॉय होने वाला है अभी तो मैं यहाँ से अंदर जाऊँगी तो पता चलेगा कितना एंजॉय होने वाला है. थैंक यू सो मच. थैंक यू. सबसे पहले तो कॉन्ग्रेचुलेशन, हम Z5 सेकेंड एनिवर्सरी के मौके पर हम सभी यहाँ प्रेजेंट हैं. आपके अंदाज में क्या कहना चाहेंगे जिस तरह से इस ओटीटी प्लेटफॉर्म ने Z5 ने पूरे हिंदुस्तान में जाल बिछा कर रखा? सब कुछ तो आपने कह दिया, मैं क्या कहूँ इसके आगे. मेरे लिए बहुत स्पेशल है भाई Z5, क्योंकि मेरा जो ओटीटी पर वेब सीरीज में डेब्यू है वो Z5 के थ्रू ही है. रंगबाज सीजन 2, रंगबाज फिर से, और Z5 की सेकेंड एनिवर्सरी. डिफरेंट अंदाज है, बियर्ड है भाई, एक्टर बेरूपिया होता है यार. बेरोजगारी चल रही थी अभी, तो मैं ऐसी दाढ़ी बढ़ा ली थी, कुछ डायरेक्टर्स को पसंद आ गया, लोग को अभी काम मिलने वाला. मिलेगा यार, मतलब पहले थोड़ी बता दूंगा, नज़र मत लग रही, बताऊँगा. प्रोटेस्ट तो यार वो तो ज़िंदगी का एक अलग हिस्सा है भाई, वो तो आपको जिस चीज़ में आपका बिलीव हो, विश्वास हो, उसके लिए खड़े होना चाहिए. मैं भी खड़ा हूँ, बहुत सारे लोग हैं. ये हिंसा कहाँ पे हो रही है मेरे भाई? पुलिस के अलावा और कौन हिंसा कर रहा है? राज्यों और पुलिस के अलावा कौन हिंसा कर रहा है बताइए? ये किधर है FIR? किसने बस जलाई? इतने दिन हो गए, आपके पास सबूत है? आप जो मुझसे सवाल पूछ रहे हैं कि प्रोटेस्टर हैं, तो अमित शाह जी से पूछिए, दिल्ली पुलिस से पूछिए कि भाई वो FIR कहाँ है जिन्होंने भी जलाई है. बिल्कुल पकड़ना चाहिए भाई, तो अभी तक पकड़ा क्यों नहीं है, सवाल ये है. जी ये अमित शाह जी से पूछिए और कांग्रेस से पूछिए. मैं ना उनका ना. नहीं सर, नमस्ते, थैंक यू सर. आने वाले दिनों में ये Z5 का है कि प्रोटेस्ट का है मेरे भाई? सॉरी, डोंट तो इसको ऑफ करिए, आप इंस्टिगेट मत किया कीजिए. ये येलो जर्नलिज्म मत करिए प्लीज. आने वाले दिनों में सर Z5 के जरिए कौन कौन से प्रोजेक्ट देखेंगे सर? हम आपको एक तो हमने देखा, मैं भी इसीलिए आया हूँ यहाँ पर, मैं भी तरुण जी भी आ गए होंगे शायद, तो मैं फील्डिंग करने आया हूँ कि भाई क्या रंगबाज फिर से के बाद और कुछ नहीं, ऐसे कैसे? वो फिलहाल जल्दी देखूँगा, कुछ बातें चल रही हैं समय आने पर. थैंक यू सो मच जी. इसीलिए क्लोज आ सकते क्योंकि आज वैलेंटाइंस डे, नहीं तो नहीं. थैंक्स. यस, लेट्स गेट स्टार्टेड. बोलिए. सो क्योंकि सेकंड ईयर एनिवर्सरी के मौके पर हम सभी प्रेजेंट हैं यहाँ पर, एंड हम देख रहे हैं कि जिस तरह से Z5 ने या ओटीटी प्लेटफॉर्म ने पूरे हिंदुस्तान में जाल बिछा कर रखा है, कैसे देखते हैं आप ओटीटी प्लेटफॉर्म को एंड सेकंड एनिवर्सरी को? लेडीज फर्स्ट. Yes, please. Okay. Ladies, let's go. I would just like to congratulate Z5 on their second year anniversary.
अभी क्योंकि हम भी Z5 के एक पार्ट हो चुके हैं, Z5 के बच्चे पॉइजन के जरिए, कोडम के जरिए, या फॉर यू पॉइजन फॉर मी, दिस इज माय फर्स्ट एंट्री इनटू दिस Z5 फैमिली, सो आई एम वेरी हैप्पी टू बी हियर एंड आई विश देम ऑल द लक एंड सक्सेस, और उम्मीद करता है कि ऐसे ही अच्छा अच्छा कंटेंट वो बनाते रहे और हमें बहुत सारा काम देते रहे जो भी इन्होंने कहा, बट नो मैं तो पिछले साल भी आया था, पिछले साल भी वैलेंटाइन डे पर ही इन्होंने फैसला किया कि दैट दे विल सेलिब्रेट देयर फर्स्ट एनिवर्सरी एंड वेरी हैप्पी टू बी बैक. आई थिंक Z5 हैज बीन वेरी गुड, पॉइजन बाय द ग्रेस ऑफ गॉड हैज डन वेरी वेल, लोगों को काफ़ी पसंद आया, इनफैक्ट सीजन 2 भी बन रही है अभी, आई थिंक उनका उसका शूट चल रहा है एंड कोडम भी हमारे जेनिफर विंगेट की वजह से डन एक्सट्रीमली वेल, हम सब की वजह से. हाँ, ये तो मॉडेस्टी की क्वीन है, बट नो, बट वी आर वेरी एक्साइटेड यार, सो लेट्स सी आने वाले साल में तीसरे चौथे पांचवें साल में क्या क्या होगा. जेनिफर जी, आपका पोडियम आया, बहुत पसंद किया, और आगे आपका क्या प्लानिंग है? देखिए, फर्स्टली तो आई एम वेरी वेरी थैंकफुल कि कोडम को जो रिस्पॉन्स मिला है, इट वॉज जस्ट फिनोमिनल एंड आई एम वेरी वेरी हैप्पी, वी ऑल आर वेरी हैप्पी अबाउट दैट. और आगे अभी तक कुछ मैंने ऐसा प्लान नहीं किया है. Some exciting offers have come in, but I cannot divulge into that right now. कैसे Valentine Day भी है, ये सब Valentine Day भी है, specific planning होती है आपको? Specific planning? मैं जानता हूँ आपको एक specific answer की ज़रूरत है ना? हाँ, exactly. हाँ, I mean, yeah. देखिए, Valentine, it's a day of love, and I wish everyone out there a very, very happy Valentine's Day. A very happy Valentine's Day to you, your loved ones, your family, your dogs and your pets and everyone. Spread love wherever you go, not just today, every day. Every day is Valentine's Day. Netflix, Z5 जैसे platform आ रहे हैं और कलाकारों को नया मौका मिला जी, उसको आप किस नजरिए से? मुझे तो बहुत अच्छी बात है कि because of digital platforms like this, like Z5 and all the others, you know, नए content देखने को मिलता है, नया नए कैरेक्टर्स देखने को मिलते हैं, और एक थोड़ी सी एक फ्रीडम होती है टू यू नो फॉर कैरेक्टर्स एंड फॉर एक्टर्स एंड फॉर इवन स्टोरीज. सो इट्स आई थिंक अ वेरी वेरी गुड अपॉर्चुनिटी फॉर ऑल ऑफ अस क्रिएटिव पीपल टू क्रिएट समथिंग दैट इज यू नो दैट लीव्स इट्स मार्क. बेहद, तू और बाकी शूट भी कैसे मैनेज कर लेती है? क्या ही बताऊं मैं कैसे मैनेज. इन्होंने अपने आप को क्लोन कर दिया है, तो एक बेहद के शूट पे जाती है, एक कोडम के शूट पे आते हैं, एक यहाँ सक्सेस पार्टीज के लिए आते हैं, तो यार तीन चार जेनिफर विंगेट है जी. हमने देखा है कि आपकी पॉपुलैरिटी ऐसे पूरे दुनिया में है, सोशल मीडिया में, तो ऐसे आपके क्रेज है, तो लोग ऐसा सवाल पूछते हैं, ये सवाल लोगों का है, आपका नहीं हिंदी फिल्मों में आने वाले दिनों में ऐसे कुछ प्लानिंग? देखिए, ऐसे मैं पहले भी बता चुकी, मैं कभी प्लान नहीं करती हूँ लाइफ में. बाय गॉड्स ग्रेस एवरीथिंग हैज़ वर्कड आउट वेल सो फार एंड आई एम होपिंग दैट इट डज इन द फ्यूचर एज वेल. जितने भी प्रोजेक्ट्स किए हैं, वो टीवी हो या फिर वेब हो, यू नो, दे हैव जस्ट टेकन मी अ स्टेप हायर एंड आई एम वेरी वेरी ग्रेटफुल फॉर दैट एंड आई एम जस्ट होपिंग दैट द स्ट्रीक कंटिन्यूज. इन्वेस्टिगेटेड ऑफिसर जो प्ले किया, बहुत बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा आई थिंक फॉर ऑल ऑफ अस. हां, को जी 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 देखिए, मैं वही कह रही हूँ कि जी कई लोग एंटी नेशनल भी कह रहे थे कि हाँ. देखिए, एक लाइन मैंने बहुत पहले सुनी थी, लाफा कि जीने के मौत के डर से कोई जीना नहीं छोड़ देता. Good line. It really does make sense. That if you're afraid of pointing something out, you will never learn. Okay? The point is, अगर आप कुछ गलत करते हो या कोई भी कुछ गलत करता है, you have to being friends, being family, whatever, you have to point it out for them or for you to understand that yes, this is wrong and we need to take a step towards the right direction. So I'm not getting too much into what and everything, but all I'm saying is that रिस्पॉन्स जो भी मिला है वो अभी तक अच्छा रहा है एंड आई एम वेरी वेरी ग्रेटफुल फॉर दैट.
Come, no, it's late now. I have to go home, I have to go to work tomorrow. It's very late, come, it's time for me. Joke, she doesn't throw herself. So, inko hi kaam pe jana hai. चलिए आई थिंक दिस इज देखो कौन से कैमरे में देखो सेकेंड ईयर एनिवर्सरी जी फाइव प्लेटफॉर्म है और बताइए कितने एक्साइटेड होते हैं सेकेंड ईयर एनिवर्सरी ऑब्वियसली जब भी कोई एक नया प्लेटफॉर्म जो है वो किसी भी तरह के कंटेंट को क्रिएट करता है और वो सक्सेसफुली काम करता है तो हम एक्टर्स के लिए एक बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी बनता है बिकॉज आपको अलग अलग तरह का काम करने का मौका मिलता है और जिस तरीके से OTT प्लेटफॉर्म जो है अब बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर होता जा रहा है एंड Z5 जिस तरीके से एक कॉन्टेंट की भरमार लेकर आ रहे हैं तो मुझे ऐसा लगता है कि ऑडियंस के लिए भी और एक्टर्स के लिए भी एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है टू चूज योर प्रोडक्ट विच यू वॉन्ट टू बी पार्ट ऑफ डिफरेंट तरह के रोल्स करने को मिलते हैं तो मैं तो चाहता हूँ कि Z5 और बहुत सारे प्रोडक्ट बनाए और हमें अच्छे काम करने का मौका मिले जी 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 मैं एक वेब सीरीज तो कर चुका हूँ जो आई थिंक 2-3 महीने पहले स्ट्रीम हुई थी अभी मैं एक जी के लिए जी ओरिजिनल फिल्म कर रहा हूँ जिसकी ज़्यादा डिटेल नहीं दे सकता हूँ बट वो फिल्म है नॉट अ वेब सीरीज बट इट्स अ जी ओरिजिनल फिल्म फॉर Z5 क्या अभी कुछ नहीं बता सकता आई एम नॉट सपोज टू रोमांटिक इसके आसपास एक्शन नहीं नहीं जो आपने पहले कहा ठीक है थैंक यू सो मच That's my friend Poonam. She's come Hello. to congratulate me. Happy Hi. Valentine's Day, everyone. Yeah, happy Valentine's Day. Valentine's Day ke date hai. That is very clear. I feel that we don't need boys, we don't need guys. We are friends for a very long time. Yeah, so we compliment each other. And Valentine's Day pe, I think every day should be about love. So, yeah. Valentine's Day ke bare mein. Yeah, something interesting. Exactly. No, I'm so sorry. I don't mean to copy her. But I don't mean to. Lekin lagega jaise main kar rahi hu wo bhi theek hai. So I just think something like love. Pyar matlab itni basic cheez hoti hai insaan ke liye. Ye har din karna hona chahiye. And it's good to have one day maybe remember. I'm fine with it. So whether it's for a friend or for a sibling or for a boyfriend, girlfriend, whichever way it works. Yeah. I think love is just love. It should be universal. Label it or put it into boxes. So just, that's it. बिल्कुल अभी तो आई थिंक जब OTT प्लेटफॉर्म जितने फेमस भी नहीं थे आई डिड माई फर्स्ट वेब सीरीज तो Z5 के साथ अभी मैंने ख़त्म किया चार्ज शीट विच इज़ स्टिल ऑन एयर एंड आई एम वेरी वेरी हैप्पी टू बी अ पार्ट ऑफ Z5 आई थिंक यू एंजॉयड वॉचिंग दीरीज राइट मैं सेट पे या सो आई थिंक OTT प्लेटफॉर्म का अभी क्या हो रहा है लाइक द मीडिया इज मर्जिंग अ लॉट बहुत पहले भी मर्ज हो चुका है ऑडियंस इज एक्सेप्टेड इट एक्सेप्टेंस वॉज अ बिग थिंग अबाउट ऑडियंस सो आई थिंक फाइनली दे हैव एक्सेप्टेड एंड आई एम वेरी हैप्पी टू बी अ पार्ट ऑफ OTT प्लेटफॉर्म आपको भी देखेंगे हम ऐसे आने वाले दिनों में इंशाल्लाह जी बिल्कुल जी फाइव पर व्हाई नॉट आई डोंट सी व्हाई नॉट ओके बताइए कुछ क्या होगा जी वो मिस्ट्री है वो मैं खुद नहीं जानती लेकिन कुछ तो होगा मैडम जी साइन करने के बाद ही शी ड्रॉप द बॉल अच्छा आप दोनों की अंडरस्टैंडिंग ऐसे हमें बहुत ही अच्छी है थोड़ा सा आई ओके बताइए कि वेट वेट लाइक दिस अपनी अंडरस्टैंडिंग दोस्ती के बारे में जरा बताइए क्योंकि
Because she's actually Poonam basically happens to be married to a friend of mine, and मतलब इनके पति देव भी जो है वो भी he's like आप दोनों बहनों की तरह हो, you guys are like sisters. So I typically Valentine's Day पे मतलब there's normally a dinner and a very regular plan, that's it. So we've ditched our respective romantic feelings for each other, and it's just a very nice feeling. I mean, it's a different kind, first time in our lives actually. And it was so much more fun, I think, just reaching to here before we even got here. Thank you. Thank you so much. Thank you. God bless you.